अरे रुको रुको बच्चों, आप लोग किधर जा रहे हो? आज मैं आप लोगों के लिए मजेदार ड्रैगन फ्रूट का आइसक्रीम बनाने वाला हूँ, जिसे खाकर आप लोग मस्त हो जाओगे। अरे अंकल, आप झूठ मत बोलो, आप अच्छी आइसक्रीम नहीं बना पाओगे, हमें पता है। क्योंकि अंकल, जो आपने कल बनाना की आइसक्रीम बनाई थी ना, वो इतनी घटिया थी कि मेरा पेट ही खराब हो गया था। अरे बच्चों, मुझे माफ करना, कल वाले तो बनाना की आइसक्रीम में मैं चीनी ही डालना भूल गया था, इसलिए शायद अच्छी आइसक्रीम नहीं बन पाई थी। लेकिन कोई बात नहीं बच्चों, आज मैं आप लोगों के लिए ड्रैगन फ्रूट लाया हूँ। चलो फटाफट से इसका आइसक्रीम बना देता हूँ। लेकिन बच्चों, मैं इतनी मेहनत से ये आइसक्रीम बना रहा हूँ, फिर भी किसी ने इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मैं क्या करूं? अरे अंकल, आप चिंता मत करो, जो वीडियो देख रहा है वो अच्छे लोग हैं, वो आपकी मेहनत के लिए इस वीडियो को लाइक भी कर देंगे और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी कर देंगे। अच्छा ठीक है बच्चों, ये देखो बच्चों, बातों बातों में आइसक्रीम बन चुकी है। चलो फटाफट से इसको खा लो।